कोविड महामारी के दहशत भरे माहौल पर लिखी गई है ये नज़म। जुकाम खांसी नज़ला बुखार यूं ही आता जाता था। जुकाम खांसी नज़ला बुखार यूं ही आता जाता था। इनसे नहीं दहशत थी कोई, दिल नहीं घबराता था। इनसे नहीं दहशत थी कोई, दिल नहीं घबराता था। आई महामारी कोरोना, आई महामारी कोरोना, आंखें अपनी तरेर कर, आंखें अपनी तरेर कर। एहसास इनका होते ही संभल जा न देर कर, एहसास इनका होते ही संभल जा न देर कर। वो तो दिन लद गए, वो दिन तो लद गए जब इनसे खौफ न खाता था। जुकाम खांसी नज़ला बुखार यूं ही आता जाता था। खुली हवाएं अब कहाँ, खुली हवाएं अब कहाँ, मास्क से सब रुक गई। अपनों से मिले ना दौड़कर, अब अपनों से मिले ना दौड़कर, क्योंकि रहा शुभ नहीं, क्योंकि रहा शुभ नहीं। दूर हुए आत्मीय जन, दूर हुए आत्मीय जन, जिनके बिन कुछ न भाता था। जुकाम खांसी नज़ला बुखार यूं ही आता जाता था। स्वादिष्ट सा वो खान पान सब सिमट कर रह गया, स्वादिष्ट सा वो खान पान सब सिमट कर रह गया। बेरौनक उत्सव सभी दूल्हा अकेला रह गया, बेरौनक उत्सव सभी दूल्हा अकेला रह गया। अब कहाँ माहौल वो, अब कहाँ माहौल वो, जब महफिलें सजाता था। ये जुकाम खांसी नज़ला बुखार यूं ही आता जाता था। बाहर निकलने का भय इतना जैसे चलें गोलियां, बाहर निकलने का भय इतना जैसे चलें गोलियां। सावित्री ना संगी साथी, सावित्री मिले ना संगी साथी, कहाँ गई वो टोलियां। सावित्री मिले ना संगी साथी, कहाँ गई वो टोलियां। हे प्रभु अवतार लो, हे प्रभु अवतार लो। सदा कष्ट में तू आता था, सदा कष्ट में तू आता था। जुकाम खांसी नज़ला बुखार यूं ही आता जाता था। इनसे नहीं दहशत थी कोई, दिल नहीं घबराता था, दिल नहीं घबराता था।